ये चमत्कार एक बाबा देखे। भाई खांसी कैसी है यार। बाबा को बुलाने गया था, अकेले आया है। बाबा बोले तुम चलो हम पहुंच रहे हैं। ले प्रकट हो गए बाबा। अरे बाबा को गिरा दिया भाई। बाबा तो चक्कर में पड़ गया। देखा बाबा, ऐसे ही सबको परेशान करता रहता है, कभी इसके ऊपर कभी उसके ऊपर। इसका खांसी किसी तरह से ठीक कर दीजिए। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? और अभी तो रुको। ये ले भाई ताबीज बना दी। अरे खतरनाक लोग हैं। अब बस खाली एक बार ये ताबीज इसके गले में बांध दो, फिर देखो खांसी का। अबे उधर उधर उधर। खांसी किसके पास पहुंच गए भाई। देखा बाबा, कितना खतरनाक खांसी है। इसको ताबीज पहना दीजिए किसी तरह से बाबा। चलो भाई अब देखना ताबीज पहनाने में। अरे बाबा बाबा बाबा, अरे